सादर प्रणाम बंधुवर। मैं शिवेंद्र आप सभी के समक्ष एक बोध कथा लेकर उपस्थित हूँ, जिसका शीर्षक है दुर्बुद्धि विनश्यति। एक बार की बात है, सरोवर किनारे कुछ मछुआरे आते हैं। वह कुछ बातचीत कर रहे होते हैं। एक मछुआरा दूसरे मछुआरे से कहता है कि भाई, हम सब कल आएंगे और इस सरोवर के सारे मछली और कछुए मार ले जाएंगे। और इनकी यह बातें पेड़ पे बैठे दो हंस के जोड़े और सरोवर में बैठा एक कछुआ सुन रहा था। उनके जाने के बाद कछुआ दोनों हंस के जोड़ों के पास जाता है और अपनी परेशानी बताता है। वह कहता है कि दोस्तों, कल मछुआरे आकर सारे मछली और कछुए को मार ले जाएंगे। अगर मैं मर गया तो मेरा क्या होगा? क्या तुम मेरी मदद करोगे? वो दो हंस कछुए से कहते हैं, हाँ मैं तो मदद करना चाहता हूँ। और दूसरा हंस भी बोलता है यही। फिर वह एक योजना बनाते हैं। योजना यह रहती है कि दोनों हंस एक लकड़ी के किनारे को पकड़ लेंगे और बीच में कछुआ अपने दांत और दोनों हाथों से उसको पकड़ लेगा। लेकिन दोनों हंस कछुए को समझाते हैं कि तुम जब हम सब उड़ेंगे तो तुम इसे छोड़ना मत, नहीं तो तुम गिर के मर जाओगे। फिर कछुआ बोलता है, अरे मैं पागल हूँ क्या कि मैं इसे छोड़ दूँगा। फिर वह अपने योजना अनुसार कार्य करते हैं। वह उड़ ही रहे होते हैं कि नीचे एक आदमी उन्हें देखकर बोलता है, अरे देखो देखो, दोनों हंसों के साथ एक कछुआ भी उड़ रहा है। फिर वह आगे बढ़ते बढ़ते देखते हैं नीचे कि कुछ ग्वाले गाय को घास चरवा रहे थे। फिर वह ग्वाले उस कछुए को हंसों के साथ उड़ते हुए देखकर बोलता है, अरे यार, अगर ये यहाँ पे गिर गया होता तो मैं इसे सरोवर किनारे आग पे भूंज कर खा जाता। दूसरा ग्वाला बोलता है कि अगर ये यहाँ पे गिर गया होता तो मैं इसे पानी में उबाल के खा जाता। और तीसरा ग्वाला बोलता है कि मैं तुम दोनों को बिना दिए घर ले जाके मसाले से अच्छे से रगड़ के और इसे खा जाता। इन बातों को कछुआ सुन रहा था और उसे बहुत ही क्रोध आया और वह गुस्से में हाथ पांव हिला करके और गुस्से में बोलता है कि तुम सब राख खाओ। और यही बोलने के बाद वह धरती पे आकर गिर पड़ता है, जिसके कारण उसकी मृत्यु हो जाती है। हंसों को बहुत ही दुख होता है। वो उसे वहीं छोड़कर अपने राह पर चल देते हैं। बंधुओं, इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें कभी भी कोई भी अगर हम सबको ऐसे विपरीत परिस्थिति आती है तो हमें अपना संयम और धैर्य नहीं खोना चाहिए। तब तक के लिए धन्यवाद।